हेलो दोस्तों, तो ये एक वरना ये वही होंडा सिटी वाले किट के साथ, और ये एक i10 है, ये पेट्रोल। इसका हो रहा है कंडेंसर साफ। और इसका एक्सीडेंट में कंप्रेसर टूट गया था, तो हम ये होंडा सिटी वाला लगा रहे हैं इसमें। और लगाने के बाद आपको कूलिंग चेक कराते हैं।